बहुत सी पाकिस्तानी पीसीओएस गर्ल्स मुझसे एक सवाल लाजमी पूछती हैं कि मुझे पीसीओएस क्यों हुआ, क्या चिकन की वजह से, जंक की वजह से। एंड ऑनेस्टली ये बात मुझे अब शॉक नहीं करती, क्योंकि ये अजम्पशन उनका फॉल्ट नहीं होता, ये फॉल्ट होता है उन रैंडम इन्फ्लुएंसर्स का जो बिना न्यूट्रिशन नॉलेज के कुछ भी बोल देते हैं कि चिकन पीसीओएस कॉज करता है। लेट्स बी क्लियर, चिकन, जंक या कोई भी एक फूड पीसीओएस नहीं कॉज करता। पीसीओएस इज नॉट अ फूड ट्रिगर्ड डिजीज। पीसीओएस का रियल कॉज अननोन है, बट जो फैक्टर्स साइंस में प्रूव किए हैं उनमें से जेनेटिक्स यानी तुम्हारी फैमिली हिस्ट्री, इंसुलिन रेजिस्टेंस, स्ट्रेस का बहुत ज्यादा होना, बहुत ज्यादा पुअर स्लीप पैटर्न, इन्फ्लामेशन, बैड लाइफस्टाइल हैबिट्स या फिर कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर्स हो सकते हैं। और अगर तुम्हें पीसीओएस है तो फूड सिर्फ सिम्टम्स को वर्स कर सकता है, क्रिएट नहीं करता। इसीलिए जब गर्ल्स बोलती हैं चिकन की वजह से पीसीओएस हो गया तो मुझे समझ आ जाता है कि प्रॉब्लम चिकन नहीं है, प्रॉब्लम मिस इन्फॉर्मेशन का कल्चर है। और अगर तुम भी कंफ्यूज हो कि पीसीओएस किस वजह से होता है और कैसे मैनेज होता है साइंटिफिकली, देन कमेंट करो PCOS and I will guide you inside my PCOS reset coaching program.